पार्ट 1 में मैंने देखा कि मुझे स्कूल नहीं जाना था, इसलिए मैं सर दर्द का बहाना बना रही थी मम्मी के सामने। उसके बाद मुझे छींक आई, अचानक मैं स्कूल में पहुँच गई। स्कूल में जाने के बाद मैं जब फिर घर पे आ गई, घर पे आने के बाद फिर मुझे छींक आई। उसके बाद मैं अपने बॉयफ्रेंड के चली आई। मेरा बॉयफ्रेंड किसी को आई लव यू बोला था, भाई क्या होता है देखिए। मैं तो अपने घर आएगी, उसको आने दो, मैं बताती हूँ। अरे मुस्कान, मैं तुम्हारा कब से वेट कर रहा था, तुम कहाँ गई थी? अच्छा तो तुम मेरा वेट कर रहे थे? हाँ, कब से? अच्छा तो मैं भी बताती हूँ। ये क्या कर रही हो? गाइस, क्या आपको इस कहानी का मतलब पता चला? कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लेना। बाय बाय।